ଧରଣର ବିସ୍ଫୋରଣ ଘଟିଛି। ଏହି ବିସ୍ଫୋରଣରେ 5ରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ଗୁରୁତର ଆହତ ହୋଇଥିବା ସୂଚନା ରହୁଛି। 2 ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଥିବା ମଧ୍ୟ ଜଣାପଡ଼ିଛି। ସମସ୍ତ ଗୁରୁତରଙ୍କୁ ପୋଲିସ ଉଦ୍ଧାର କରିବା ସହିତ ଚିକିତ୍ସା ନିମନ୍ତେ ବ୍ରହ୍ମପୁର ବଡ଼ ମେଡିକାଲରେ ଭର୍ତ୍ତି କରିଛି। ତେବେ ବିସ୍ଫୋରଣର ସଠିକ୍ କାରଣ ଜଣାପଡ଼ି ନଥିବା ବେଳେ ପୋଲିସ ଏହାର ତଦନ୍ତ ଆରମ୍ଭ କରିଛି। ପିପିଲି ଉପନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ସାନି ବିଜ୍ଞପ୍ତି ପ୍ରକାଶ ପାଇବା ପରେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିଛନ୍ତି ବିଧାୟକ ତଥା ପିପିଲି ବିଜେଡି ପର୍ଯ୍ୟବେକ୍ଷକ ପ୍ରତାପ ଦେବ। ବିଜେଡି ସବୁବେଳେ ନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ରହିଛି ବୋଲି ସେ କହିଛନ୍ତି। ଏପ୍ରିଲ 17 ତାରିଖରେ ନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ଦଳ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରସ୍ତୁତ ରହି କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟର କଥା କଂଗ୍ରେସ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଅର୍ଜିତ ମଙ୍ଗରାଜଙ୍କର ଅକାଳ ବିୟୋଗରେ ନିର୍ବାଚନ ଏକ ମାସ ଘୁଞ୍ଚି ଯାଇଛି। ତେବେ ପିପିଲିବାସୀ ମଧ୍ୟ ବିଜେଡିକୁ ଭୋଟ ଦେବା ପାଇଁ ମନ ସ୍ଥିର କରିସାରିଛନ୍ତି, ତେଣୁ ଯେଉଁ ସମୟରେ ନିର୍ବାଚନ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ସେମାନେ ବିଜେଡିକୁ ଭୋଟ ଦେବେ। କୋଭିଡ କଟକଣା ମଧ୍ୟରେ ଦଳ ନିର୍ବାଚନ ପ୍ରଚାର କରିବ। ନିର୍ବାଚନ କମିଶନ ଯେଉଁ ନିୟମ କରିବେ ସେ ନିୟମ ଅନୁସାରେ ଦଳ ନିର୍ବାଚନ ପ୍ରଚାର କରିବ। ସେପଟେ ବିଜ୍ଞପ୍ତି ପ୍ରକାଶ ପାଇବା ପରେ କଂଗ୍ରେସ ପ୍ରାର୍ଥୀତ୍ୱକୁ ନେଇ କଂଗ୍ରେସ ବିଧାୟକ ସୁରେଶ ରାଉତରାୟ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିଛନ୍ତି। ସ୍ୱର୍ଗତ ଅଜିତ ମଙ୍ଗରାଜଙ୍କର ପତ୍ନୀଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥୀ କରିବା ପାଇଁ ସୁପାରିଶ କରାଯାଇଥିବା କହିଛନ୍ତି ସୁରେଶ ରାଉତରାୟ। ବିଶ୍ୱପ୍ରସିଦ୍ଧ ପୁରୀ ରଥଯାତ୍ରା ପାଇଁ ପୁରୀ ରଥଖଳାରେ ପହଞ୍ଚିଛି ଦ୍ୱିତୀୟ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ରଥକାଠ। ନୟାଗଡ଼ ଦଶପଲା ଗଣିଆରୁ ରଥକାଠ ବୋଝେଇ ଗୋଟିଏ ଟ୍ରକ୍ ଆସି ପହଞ୍ଚିଛି। 13 ଖଣ୍ଡ ଫାଶୀ କାଠ ଆସି ପହଞ୍ଚିଛି। ଆସନ୍ତା ରାମନବମୀ ଦିନ କଟକ ଖପୁରିଆରେ କାଠ ଚିରଟ ଅନୁକୂଳ ହେବ। ପୂର୍ବରୁ 42 ଖଣ୍ଡ କାଠ ଆସିଥିବା ବେଳେ ଆଜି ତୁମ୍ବ ନିର୍ମାଣ ପାଇଁ କାଠ ଆସି ପହଞ୍ଚିଛି। ଜାଗାବାଡ଼ିକୁ କେନ୍ଦ୍ର କରି ଦୁଇ ପରିବାର ମଧ୍ୟରେ ମାରପିଟ୍। 4 ଗୁରୁତର ପରମାନନ୍ଦ ମଲ୍ଲିକ ଏବଂ ତାଙ୍କର ସମ୍ପର୍କୀୟଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କାମାକ୍ଷାନଗର ଡାକ୍ତରଖାନାରେ ଚିକିତ୍ସା ପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭର୍ତ୍ତି କରାଯାଇଛି। ତେବେ ସକାଳୁ ପରମାନନ୍ଦ ମଲ୍ଲିକଙ୍କ ଜାଗାରେ ଗୌରାଙ୍ଗ ମଲ୍ଲିକ ଜୋର ଜବରଦସ୍ତ ଗାତ ଖୋଳି ଖୁଣ୍ଟ ପୋତିବାରୁ ଏହାକୁ ବିରୋଧ କରିଥିଲେ ପରମାନନ୍ଦ। ଏଥିରେ ଉତ୍କ୍ଷିପ୍ତ ହୋଇ ପରମାନନ୍ଦଙ୍କୁ ଆକ୍ରମଣ କରିଥିଲେ ଗୌରାଙ୍ଗ, ଫଳରେ ତାଙ୍କର ମୁଣ୍ଡ ଏବଂ ଗୋଡ଼ରେ ଆଘାତ ଲାଗିଛି। ଏହାକୁ ଦେଖି ଉଭୟ ପରିବାର ସେମାନଙ୍କୁ ରୋକିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବାରୁ ଅନ୍ୟ 2 ଜଣ ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି। ବାଲେଶ୍ୱର ଜିଲ୍ଲା ବସ୍ତା ଷ୍ଟେସନରେ ଏକ୍ସପ୍ରେସ୍ ଟ୍ରେନ୍ ରହଣି ଦାବିରେ ଉପଭୋକ୍ତା ମଞ୍ଚ ପକ୍ଷରୁ ବସ୍ତା ବନ୍ଦ ସହିତ ଷ୍ଟେସନ ସମ୍ମୁଖରେ ବିକ୍ଷୋଭ ଓ ଧାରଣା ଦିଆଯାଇଥିଲା। ପୂର୍ବରୁ ବସ୍ତା ଷ୍ଟେସନରେ ଉତ୍କଳ ଏକ୍ସପ୍ରେସ୍ ଏବଂ ହାଇଦ୍ରାବାଦ ଏକ୍ସପ୍ରେସ୍ର ରହଣି ଥିଲା। କରୋନା କଟକଣା ପାଇଁ ଗତବର୍ଷଠାରୁ ସମସ୍ତ ଯାତ୍ରୀବାହୀ ଟ୍ରେନ୍କୁ ସରକାର ବାତିଲ କରିଦେଇଛନ୍ତି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଳ୍ପ କେତେକ ଟ୍ରେନ୍ ଚଳାଚଳ କରୁଥିଲେ ମଧ୍ୟ ବସ୍ତା ଷ୍ଟେସନରେ ତା'ର ରହଣି ନାହିଁ ବୋଲି ଲୋକେ ଅସନ୍ତୋଷ ଜାହିର କରିଛନ୍ତି। ରେଳ ପ୍ରଶାସନ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ଗ୍ରହଣ ନ କରିବା ପରେ ଲୋକେ ବସ୍ତା ବନ୍ଦ ଡାକରା ସହିତ ରେଳରୋକ କରିଛନ୍ତି। ଦାବି ପୂରଣ ନ ହେବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଧାରଣା ଜାରି ରହିବ ବୋଲି ସଂଘ ଚେତାବନୀ ଦେଇଛି। କୋରାପୁଟ ଜିଲ୍ଲା ବିସିଂହପୁର ଥାନା ଅନ୍ତର୍ଗତ ଚୌପାଳି ଏବଂ ଭୂମିଆଗୁଡ଼ା ଗାଁରେ ଅବକାରୀ ବିଭାଗ ପୋଲିସର ମିଳିତ ଚଢ଼ାଉରେ ବିପୁଳ ପରିମାଣର ଦେଶୀ ମଦ ଜବତ କରାଯାଇଛି। ଏଥିରେ ବୋରିଗୁମା ଅବକାରୀ ଅଧିକାରୀ କେ ତ୍ରିପତି ପଟ୍ଟନାୟକ, ବିସିଂହପୁର ଥାନା ଅଧିକାରୀ ଦାମୋଦର ବିହାର, କୋଟପାଡ଼ ଅବକାରୀ କର୍ମଚାରୀ ଚଢ଼ାଉରେ ସାମିଲ ଥିଲେ। ଚଢ଼ାଉରେ 2 ସ୍ଥାନରୁ 605 ଲିଟର ଦେଶୀ ମଦ ଜବତ ହୋଇଛି। ମଦ ପ୍ରସ୍ତୁତରେ ବ୍ୟବହୃତ ଅନେକ ଉପକରଣକୁ ମଧ୍ୟ ଜବତ କରାଯାଇଛି। ଏ ନେଇ 2 ମାମଲା ରୁଜୁ କରାଯାଇ ତଦନ୍ତ କରାଯାଉଛି। ଆଗକୁ ମଧ୍ୟ ଏଭଳି ଚଢ଼ାଉ ଜାରି ରହିବ ବୋଲି ଅବକାରୀ ଇନ୍ସପେକ୍ଟର ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। କତିପଦା ବ୍ଲକ ଅଧୀନ ଅଶ୍ୱକୁଟି ଗାଁରେ ଦୀର୍ଘ ବର୍ଷ ହେବ ପାନୀୟ ଜଳର ସମସ୍ୟା ଲାଗି ରହିଛି। ଗାଁରେ ପାନୀୟ ଜଳର ସୁବିଧା ନିମନ୍ତେ କୌଣସି ନଳକୂପ ନଥିବା ବେଳେ ଗ୍ରାମବାସୀ ଚୁଆ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଛନ୍ତି। ଗାଁରେ ନଳକୂପ ଖନନ ନିମନ୍ତେ ବାରମ୍ବାର ସରପଞ୍ଚଙ୍କଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ବ୍ଲକ ପ୍ରଶାସନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମସ୍ତଙ୍କର ଦ୍ୱାରସ୍ଥ ହୋଇଥିଲେ ସୁଦ୍ଧା କିଛି ସୁଫଳ ମିଳୁନାହିଁ, ଯାହାକୁ ନେଇ ଶେଷରେ ତାତିଛନ୍ତି ଗ୍ରାମବାସୀ। ହାତରେ ଗରା ବାଲ୍ଟି ଧରି କପ୍ତିପଦା ଶରତ ଠାକୁରମୁଣ୍ଡା ରାସ୍ତା ଅବରୋଧ କରି ଧାରଣାରେ ବସିଛନ୍ତି ଗ୍ରାମବାସୀ। ରାସ୍ତା ଅବରୋଧ ଫଳରେ ଯାନବାହନ ଚଳାଚଳ ବାଧାପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇଛି। ଖବର ପାଇ ଶରତ ପୋଲିସ ଘଟଣାସ୍ଥଳରେ ପହଞ୍ଚି ଉତ୍ତ୍ୟକ୍ତ ଲୋକଙ୍କୁ ବୁଝାସୁଝା କରୁଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଜିଦ୍ରେ ଅଟଳ ଉତ୍ତ୍ୟକ୍ତ ଲୋକେ। କାଳବୈଶାଖୀ ତାଣ୍ଡବରେ ସୋର ଅଞ୍ଚଳରେ 3 ଗୁରୁତର। କୁଡ଼େଇ ଅଞ୍ଚଳର ଶିବଶଙ୍କର ଲେଙ୍କା କାମ ସାରି ଘରକୁ ବାଇକ୍ ଯୋଗେ ଫେରୁଥିବା ବେଳେ ପ୍ରବଳ ଝଡ଼ ତୋଫାନରେ ସେ କୁଡ଼େଇ ବିଦ୍ୟାଳୟ ଆଗରେ ଥିବା ଏକ ବିଦ୍ୟୁତ୍ ଖୁଣ୍ଟ ସହିତ ପିଟି ହୋଇଯାଇଥିଲେ। ସେହିପରି ଦହିଶଡ଼ା ଆଦିବାସୀ ସାହିର ଜେନା ସିଂଙ୍କର
जेना सिंह झी पूजा रोसे कर भात हाँ घर भितर को नेवा समय पवन जगू तले पड़ जाते फल गरम पेज पोड़ हो से गुरुतर आहत होते सेपरि केदारपुर पंचायत हाजीपुर अंचल विजय नायक बजराघात गुरुतर होते विश्वप्रसिद्ध पुरी रथयात्रा पुरी रथखला पहुंची द्वितीय पर्याय रथकाठ नयागढ़ दशपला गणिया गोटे ट्रक बोझे रथकाठ आसी पहुंची आसंता रामनवमी दिन कटक खपुरिया काठ चिरट अनुकूल हो पूर्व 42 खंड काठ आसी बेले आज तुंब निर्माण काठ आसी पहुंची आज कटकणा मध्य श्रीजी को दर्शन करुंच भक्त से पूर्व एसओपी जारी कर श्रीमंदिर प्रशासन बाहर राज्यर श्रद्धा कोरोना नेगेटिव प्रमाणपत्र कि दुई थर टीकाकरण सर्टिफिकेट देखा बाध्यतामूलक भक्तों जांच सिंहदर चार क्यूस्क व्यवस्था करवल परिचय पत्र देखा प्रवेश कर भक्त से श्रीमंदिर प्रशासन पक्षर स्वतंत्र व्यवस्था कर आसंता काली माँ तारा तारिणी चैत्र यात्रा बंद करने निर्देशनामा जारी कर गंजाम जिला प्रशासन वर्तमान कोविड द्रुत संक्रमण को नजर रखी भक्त दर्शन को संपूर्ण बंद करने को परामर्श दिया जाए चलित वर्ष बंद मरीचकुंड पानी निलाम आज होगा मरीचकुंड पानी निलाम को स्थगित रखी लिंगराज मंदिर प्रशासन प्रति वर्ष रुकणा रथयात्रा पूर्व मध्य रात्रि रे एही कुंडर पानी रे प्रथमे रथ प्रतिष्ठा हेबा परे भक्तमानन को पाई निलाम करा जाय थाए पानी रे स्नान कले निसंतान दंपति मानकर संतान प्राप्ति हेबार विश्वास रहिछे एतिपे दूर दूरांतर श्रद्धालु माने आसी निलाम रे अंश ग्रहण करिथांती निलाम बातिल होइथिबारु केही न आसबाकु परामर्श देछि मंदिर प्रशासन श्रद्धालुओं बंद है प्रभु श्री लिंगराज मंदिर किसी सेवायत कोविड पॉजिटिव चिन्हट होगा लोकों सुरक्षा को आखिग रखी एपरी निष्पत्ति तेज सेवायत कोविड पॉजिटिव चिन्हट हेले हे प्रभु लिंगराज रुकणा रथयात्रा चलित वर्ष आयोजित हो बीएमसी जारी कर निर्देश मुताबक रुकणा रथयात्रा आयोजित हो संबलपुर जिले में कोविड मुकाबला जिला प्रशासन संपूर्ण प्रस्तुत रही हॉस्पिटल गुड़िक शय्या संख्या वृद्धि करा सहित गाइडलाइन मानिबा को जिलावासी को अपील करा जाउछि आसंता पांच दिन मध्य बुर्ला भीमसार कोविड हॉस्पिटल में सीट संख्या 225 को वृद्धि करा परवर्त समय बुर्लें ही 300 शय्या विशिष्ट नुआ कोविड हॉस्पिटल खोलियो जिलापाला कहते यह व्यतीत जिले में रैपिड रेस्पॉन्स टीम संख्या मध्य वृद्धि करा जाएगी होम आइसोलेशन रही रोगी टोल फ्री नंबर खोल जाए राज्य में बढ़ी चली कोरोना संक्रमण आज दैनिक कोरोना संक्रमितों संख्या 4000 टपि जाए गत 24 घंटा 4445 नुआ कोरोना आक्रांत चिन्हट होते सुंदरगढ़ जिलूर सर्वाधिक 722 जन चिन्हट होता बेले खोर्धार 587 नुआपड़ 437 कलाहांडी 273 कटक्रु 100 क्षमा करेंगे कटक्रु 251 संबलपुर 241 संक्रमित चिन्हट होती बलांगीर 168 बौद्धर 21 देवगढ़ 35 ढेंकानाल 20 गजपति 10 और जाजपुर 58 जन कोरोना संक्रमित रोगी चिन्हट होती कंधमाल 29 केन्द्रापड़ 35 केन्दुझर 75 कोरापुटर 21 मलकानगि 9 मयूरभंजर 100 नवरंगपुर 127 संक्रमित चिन्हट होते 4445 नुआ केस आसवा पर राज्य में कोरोना आक्रांतों संख्या 372703 पहुंची जाती सेन 346134 जन सुस्थ हो सारी से 4 जन मृत्यु घटा सहित राज्य में कोरोना जनित मृत्यु संख्या 1948 पहुंची जाती 4 जन मृतकों मध्य 2 जन सुंदरगढ़ जिलार देश में उपर महा कोरोना ग्राफ दिनक 273810 जन नुआ संक्रमित चिन्हट होते 24 घंटे 1619 जन मृत्यु घटी देश में मोट आक्रांत 1,50,61,919 को वृद्धि पाई बेले 1,29,53,821 जन सुस्थ होते मोट मृत्यु 1,78,769 को वृद्धि पाई एवं भी देश में सक्रिय रही 1,29,39,239 आक्रांत से हीपरि देश में 12,38,52,566 जन को कोरोना टीकाकरण होने स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय पक्ष देश में एपर्तंत 26,74,94,549 नमूना परीक्षा सरी एप्रिल 18 तारीख में 13,56,133 नमूना परीक्षा होता
दिल्ली में कोरोना संक्रमितों संख्या लगातार वृद्धि पाउछि। गत 24 घंटे 25,462 नुआ संक्रमित चिन्हट होइछन्ते। दिल्ली रो जमुना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स एवं कॉमनवेल्थ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को कोविड केयर सेंटर करा जायछि। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने घोषणा करिछन्ते। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल बड़ बयान देते कोविड रोगीों पर 1400-2100 नुआ बेड व्यवस्था करा। कोविड रोगी को ऑक्सीजन जोगाई देवा को गुरुत्व दिया जा। कोरोनार कायर घाटी होता दिल्ली सरदार पटेल कोविड सेंटर आसी खुशी खबर। किसी दिन मध्य 5000 ऑक्सीजन बेड व्यवस्था कर। सरदार पटेल कोविड सेंटर में दिने दुई दिन मध्य 500 बेड व्यवस्था हो। आगामी किसी दिन मध्य 5000 बेड व्यवस्था करा जिवो। कोरोना रोगी चिकित्सा पर दिल्ली सरकार बड़ कार्यानुष्ठान। कोरोना आप रे बेड नहीं भूल तथ्य देखा दुईट बड़ घर डाक्तखाना विरोध में मामला रुजुरा। कोरोना विरोधी लड़ाई में रेलवे सहयोग हाथ बढ़ाई। मुंबईर पश्चिम तट रेलवे केतेक बगी को आइसोलेशन वार्ड करा जाई छी। उद्धव सरकार रेल विभाग को साहाज्य मागिथिले। ऑक्सीजन अभाव दूर करने रेल विभाग गुरुत्वपूर्ण कार्य। सबु राज्य में पहुंचिबो ऑक्सीजन एक्सप्रेस। ऑक्सीजन ने प्रथम ऑक्सीजन एक्सप्रेस महाराष्ट्र मध्यप्रदेश जाई छी। ऑक्सीजन एक्सप्रेस पई करा जाई छी ग्रीन कॉरिडोर। ऑक्सीजन इंडस्ट्रियल सप्लाई उपरे रोक लगाई केंद्र सरकार। केवल 9 जरूरी सेवा प्रदान करुवा इंडस्ट्री को ऑक्सीजन सप्लाई होगा अनुमति मिली। महाराष्ट्र में गत 24 घंटे 68,631 जन नुआ संक्रमित चिन्हट। 503 जन संक्रमित मृत्यु। मुंबई में कोरोना स्थित बेकाबू। गत 24 घंटे 8,479 नुआ संक्रमित 53 जन मृत्यु। पुणे में गत 24 घंटे 12,707 नुआ संक्रमित चिन्हट। 116 जन मृत्यु। पंजाब में गत 24 घंटे 4,957 जन नुआ संक्रमित चिन्हट। तेलंगाना दिनक दिन बढ़ुछि कोरोना संक्रमित संख्या। गत 24 घंटे 4,009 जन नुआ संक्रमित चिन्हट होइछन्ति। लॉन्ड्री इंडस्ट्री उपरे कोरोनार प्रभाव। चेन्नई में बेरोजगार होती कपड़ा सफा करुवा लोक। कोरोना कटका सबकि बंद कर देखा मिली। कोरोनार द्वितीय लहर जारी रहा भी देश में दुई अंक अभिवृद्धि हार। एने नीति आयोग उपाध्यक्ष राजीव कुमार सूचना देते। एक मास मध्य देश में तैयारी हो लिथियम आयन बैटेरी। एने केन्द्र सड़क परिवहन एवं जातीय राजपथ मंत्री नितिन गडकरी सूचना देते। गत सप्ताह रे सुना दर वृद्धि पाई से रूपा दर मध्य अभिवृद्धि होई। देश में सुनार बेस चाहिदा रही। 2020-21 आर्थिक वर्ष रे सुना रप्तानी 22.58% वृद्धि पाई। आईपीएल 2021 रे रोमांचकर मैच रे दिल्ली कैपिटल्स पंजाब किंग्स को 6 विकेट हराई। ए मैच रे शिखर धवन का प्रदर्शन दमदार थिला। मैच रे टॉस हारिबा परे प्रथम बैटिंग करी पंजाब किंग्स 4 विकेट हराई 195 रन संग्रह करथिला। पंजाब टीम पक्षरु मयंक अग्रवाल 69 रन करथिले। सेहिपरि टीम रो कैप्टेन केएल राहुल 61 रन स्कोर करथिले। पंजाब 196 रन संग्रह करथिया बेले याकु टार्गेट करी दिल्ली 18.3 ओवर रे लक्ष्य हासिल करि नैथिला। आईपीएल 14 रे प्रथम विकेट पर चहल को 3 मैच अपेक्षा करने को पड़ा। चहल के सफलता देखि कांदी पकाई पत्नी धनश्री वर्मा। आईपीएल भल प्रदर्शन पर विराट कोहली टीम को प्रशंसा कर। भल प्रदर्शन जो हैट्रिक विजय होता से कहते। कुंभमेला को समर्थन करुवा कुस्ती योद्धा जोगेश्वर दत्त को अभिनंद बिंद्रा जवाब। धर्म में कौन भेदभाव भाइरस करे नहीं बोली से कहते। आशुतोष राणा पत्नी सह दुई पिला कोरोना संक्रमित चिन्हट। किसी दिन पूर्व आशुतोष राणा कोरोना पॉजिटिव चिन्हट होते। दीपिका पादुकोण हसरे फिदा हेले दर्शक। ए फोटो रे दीपिका अलग अलग अंदाज रे नजर आसुछन्ते। कोरोना महामारी शिकार होती बॉलीवुड सेलिब्रिटी माधुरी दीक्षित आगधाड़ी कोरोना योद्धा को प्रशंसा करते।
सुस्मिता सेन को समाज कल्याण महिला सशक्तिकरण सम्मानित कर प्रबल वर्षा और जुआर जगू फिलिपाइंस कैटलो गाना ध्वंस विध्वस्त हो तूफान जगू लोकंर घर और बजार पा बुड़ स्पेन केनरी आइलैंड एक बेआईन 3D अस्त्रशस्त्र फैक्ट्री जबत कर डिटेक्टिव कुकुर और बम स्क्वाड साहाज्यरे अस्त्रशस्त्र जबत कर म्यांमार हिंसार हृदय विदारक दृश्य देखा मिली सेनार अत्याचार बर्तवाई जड़े व्यक्ति रास्तार घुषुरी घुषुरी रास्ता पार हो देखा मिली ब्रिटेन ऐतिहासिक टावर ऑफ लंडन ने प्रिंस फिलिप को तोप सलामी प्रदान करा देश एवं परिवार पक्षर शेष श्रद्धांजलि देवा पूर्व 2 मिनिट नीरव प्रार्थना करा मेक्सिको छाड़ किसी परिवार अमेरिकार टेक्सास शरण मिलवा आशे 20 शरणार्थी रिडो नदी पार कर पोर्टलैंडर डाउनटाउन अंचल विक्षोभ प्रदर्शनकारी दोकने निया लगाई देखते पुलिस अत्याचार विरोध में पूरा देश में जारी रही विक्षोभ प्रदर्शन ऑस्ट्रेलिया रो फ्रेसरे द्वीपर शिशुटी चिकित्सापी करागला विमान उड़ाण डिंगो कुकुर आक्रमण में शिशु जन गुरुतर भाव आहत होते।